देखिए ये क्वेश्चन रीजनिंग में एनालॉजी का है। SSC CGL 11/10/2023 में पूछा गया। देखिए ये आकर्षण का विलोम शब्द है प्रतिकर्षण, और ये ऊर्ध्वाधर का विलोम शब्द होगा दोस्तों, क्या होगा? क्षैतिज। क्या होगा इसका? क्या होगा? क्षैतिज। तो ये क्षैतिज देखेंगे तो किस ऑप्शन में है? क्षैतिज देखिए ये कहाँ लिखा जाएगा? क्वेश्चन मार्क की जगह पर। और ये क्षैतिज देखा तो ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर है इस क्वेश्चन का।